मुरलीधर कुमार इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। ये होम थिएटर में साउंड नहीं आ रहा है। ये इंटेक्स का होम थिएटर है, देख सकते हैं। इसमें बस यही प्रॉब्लम है, इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो इसका आईसी से जो है चेक किए थे, आईसी में कोई तरह का दिक्कत नहीं। साउंड नहीं आने का कारण है इसका जो है वॉल्यूम, ये वॉल्यूम जो है ख़राब हो गया है। दिखा रहे हैं, कोई तरह का इसमें साउंड नहीं है। तो यहाँ पे जो है वॉल्यूम ख़राब हो गया है। इसमें लाइन दे रहे हैं, देख सकते हैं। इसमें लाइन दे रहे हैं, इसमें लाइट आ गया है। और ये एफएम पे लगा देते हैं, सेट कर लेते हैं। देख सकते हैं ये एफएम पे सेट है। फिर भी इसका साउंड फुल कर दिए हैं, कोई तरह का इसमें साउंड नहीं है। अब जैसे ही यहाँ पे टच करेंगे इनपुट पे, हमिंग यहाँ तक आ रहा है। इसका इनपुट पे टच करेंगे, साउंड आने लगेगा, देख सकते हैं। इनपुट पे टच करेंगे, इनपुट पे टच करें, हमिंग की आवाज़ आने लगी है। इसका मतलब है ये वॉल्यूम जो है हमारा ख़राब है, तो वॉल्यूम चेंज होगा। और देखिए ये एफएम सुनाई देगा, देख सकते हैं। देखिए देखिए, तो यही वॉल्यूम की वजह से इसमें कोई तरह का साउंड नहीं है। ठीक है, तो इसका वॉल्यूम जो है चेंज कर लेते हैं। देखिए कैसे चेंज होता है वॉल्यूम। वॉल्यूम चेंज करने के लिए इसको तो किट को निकालना ही पड़ेगा। चलिए किट को जो है निकाल लेते हैं। और हमारे चैनल को जो है आप लोग सब्सक्राइब कर लिया कीजिए। इतना महीने से हम वीडियो बनाते हैं आप लोगों के बीच में। ठीक है, आप लोगों को कोई भी दिक्कत होगा कमेंट कर सकते हैं, और हम सॉल्व करने का पूरा कोशिश करेंगे। चलिए इसका किट को निकाल लेते हैं बाहर, वॉल्यूम वाला किट को। किट जो है बाहर निकल गया। तो वॉल्यूम को न्यू लगाएंगे। और ये बेस है, ये बेस सही है इसका, सिर्फ वॉल्यूम इसका गड़बड़ है, देख सकते हैं। तो ये चेंज करेंगे, चलिए इसको निकाल लेते हैं। यही चेंज होगा। सोल्डिंग आयरन की मदद से पहले हम ये वॉल्यूम को खोल लेंगे। खोल लेने के बाद इसको यहाँ ये न्यू वॉल्यूम है, देख सकते हैं। ये न्यू वॉल्यूम इसमें नया लगा देंगे, तो देख सकते हैं। चलिए इसको सबसे पहले निकाल लेते हैं। तो वॉल्यूम बाहर निकालने के लिए सबसे पहले हम ये दोनों छोर को जो है सोल्डिंग करके पिघला के निकालना पड़ता है, ये दोनों को। इसी तरह से करने पे ये वॉल्यूम जो है हमारा, पहले ये दोनों छोर जो है बाहर निकल जाएगा। धीरे धीरे ये बाहर निकल रहा है, देख सकते हैं। बाहर निकल गया है। अब इसको जो है इस तरह से फिर ये बाहर निकल गया, देख सकते हैं, टेढ़ा हो गया है। अब इसको पिघलाना होगा, पिघला करके बाहर निकल जाएगा। तो देख सकते हैं सोल्डिंग इसमें जो है पिघलाने पर, धीरे धीरे इस तरह से करने पर वॉल्यूम जो हमारा बाहर निकल गया है आसानी से। कोई तरह का वॉल्यूम निकालने में दिक्कत नहीं हुआ। ये देखिए आसानी से वॉल्यूम निकल गया। अब इसमें न्यू वॉल्यूम लगा देते हैं, ये देख सकते हैं। न्यू वॉल्यूम इसे इसमें लगा देते हैं। तो वॉल्यूम निकालने का कई तरीका हो सकता है। सबसे पहले हम इसको जो है प्रिंट को साफ़ करना होगा। अच्छे से इसको साफ़ कर लेते हैं। उसके बाद इसमें जो है वॉल्यूम लगा देंगे। वॉल्यूम को देख सकते हैं बैठा रहे हैं इसमें। अच्छे तरह से इसको साफ़ कर लिए हैं पहले प्रिंट को। अब इस तरह से वॉल्यूम को बैठा लेते हैं। इस तरह से ये बैठ जाएगा, बैठ गया। अब इसमें सोल्डिंग कर लेते हैं। तो अब इसमें लाइन दे करके दिखा देते हैं। ठीक है, तो इसमें लाइन दे रहे हैं।
यहाँ पे लाइट देख लीजिए चला आया है कार्ड में। अब वॉल्यूम को घुमा रहे, देख सकते हैं ये बेस है और ये वॉल्यूम है। अब वॉल्यूम जो है वॉल्यूम जो काम करने लगा है। इसी तरह से लगा सकते हैं। ये इंटेक्स का होम थिएटर है। कोई तरह का दिक्कत होगा तो कमेंट कर सकते हैं, हम उसका सोल्व करने का कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत।